हेलो नमस्कार, वेलकम टू एनसीईआरटी लाइव इंटरैक्शन. दिस इज सिमरन सिंह. यू आर वाचिंग अस थ्रू पीएमई विद्या और यू कैन आल्सो कनेक्ट विद अस थ्रू आवर यूट्यूब चैनल दैट इज एनसीईआरटी ऑफिशियल. टुडे विल बी डिस्कसिंग अबाउट अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, बट बिफोर दैट लेट मी इन्फॉर्म यू अबाउट सम ऑफ द बेसिक डिटेल्स दैट यू नीड टू नो. In case of any doubts, queries, you feel like conveying anything to us, feel free to contact us at our toll-free number. That is 8800440559. As today we'll be discussing about class 10th, so our official mail ID for class 10th is dth.class10th@ciet.nic.in. So let me introduce our topic for today. As we all know that nationalism or the spirit of nationalism comes before self. So today we'll be discussing about class 10th social science subjects topic, that is nationalism in India part 1. I know it is very crucial and it is very important as well. So to have an elaborated discussion about this topic, we are also joined by an expert. Let me introduce him to you. We have with us Mr. Pawan Kumar Gupta. Namaskar sir. Namaskar. We welcome sir. Sir is PGT history and is currently serving at Kendra Vidyalay, Janakpuri, New Delhi. So, as I already mentioned that this topic seems to hold immense importance and relevance. Of course. So, let us quickly begin with our session. So, welcome my dear learners. जैसा अभी सिमरन ने बताया कि nationalism is a very important topic and it comes before the self. And students, it is very important for us to learn this topic because very recently we have celebrated 75th Independence Day and next year we are going to celebrate the 75th anniversary of our independence. So it is very important to learn about this chapter and it is also very important for us to know about our freedom struggle, about the freedom fighters and the values which were being provided by our freedom fighters to us. So let us start our chapter. So chapter is Nationalism in India and it's part 1 and it is from your social science book, history book. So let us begin. So here you can see we are celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav and students, you all know that all these things and celebrations are being going on in our country at a mass level to celebrate and to memorize all the sacrifices of our freedom fighters. So very first the meaning of nationalism. जैसा अभी सिमरन ने आपको बताया कि nationalism is a feeling which comes before the self. यानी अपने देश को अपनी feeling से, अपने self से, अपने motive से ऊपर रखना, that is the feeling of nationalism. और अगर possible हो then we should also sacrifice our motives and our self for the nation, that is the nationalism. तो सबसे पहले बात आती है कि जो nationalism है वो किस तरीके से develop हुआ. So students, here you can see what we are going to learn today, right? So we are going to learn the background of this chapter, right? In the same way, we will also learn which were the main reasons for the spreading of nationalist feeling in India. In the same way, we will also learn about the revolt of 1857 and we will learn about the different political parties along with the Indian National Congress. And ultimately, we will learn about the impacts of World War I over the nationalists feeling in India. So let us begin. तो सबसे पहले वैसे तो students इसका जो background है that is very much broad, ठीक है, और इसको समझने के लिए हमें बहुत जल्दी से एक summarized way में we have to learn some things. तो सबसे पहले हमें जो जानना है कि the commencement of European companies to India. तो European companies बहुत सारी India में आई. स्टूडेंट्स बहुत पहले से ही जो यूरोपियंस थे, अरब्स थे, वो इंडिया में आ रहे थे. लेकिन एक ऐसी बहुत ही इम्पॉर्टेंट इवेंट हुई जिसकी वजह से जो यूरोपियंस थे दे हैड टू फाइंड आउट द सी रूट फॉर इंडिया. और वो इवेंट क्या थी?
when the Constantinople was captured by the Ottoman Empire, जो ऑटोमन एम्पायर के रूलर्स थे उन्होंने जो कॉन्स्टेंटिनोपल, नाउडेज इट इज़ इन टर्की एंड इट्स नेम इज इस्तांबुल, तो इस सिटी को जब कैप्चर किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस्तांबुल की लोकेशन, राइट, जहाँ पर आपको रेड पार्ट दिखाई पड़ रहा है वहाँ पर यू कैन सी इस्तांबुल. सो दिस वॉज द सिटी एंड दिस रूट वॉज द ओनली रूट फ्रॉम यूरोप टू एशिया, एशिया में आने का ये रूट था. एंड व्हेन इट वॉज कैप्चर्ड बाय द ऑटोमन एम्पायर तो क्या हुआ, दे ब्लॉक दिस रूट फॉर द यूरोपियंस. और इसकी वजह से क्या हुआ कि यूरोपियंस के लिए इस बात को बहुत ज़्यादा उनके लिए ज़रूरत पड़ी दैट दे शुड डिस्कवर एनी सी रूट फॉर इंडिया. तो इसके लिए आप देखें कि सो मैनी नेविगेटर्स दे सेट आउट टू डिस्कवर द सी रूट फॉर इंडिया एंड अल्टीमेटली द पर्सन हु वॉज सक्सीडेड इन दिस वर्क ही वॉज वास्को डी गामा. एंड वास्को डी गामा रीच्ड टू इंडिया इन 1498. एंड स्टूडेंट्स हियर यू कैन सी द सी रूट ऑफ वास्को डी गामा कि किस रूट से आकर वास्को डी गामा ने इंडिया के सी रूट को डिस्कवर किया. तो यहाँ पर हम देखें कि उसने पुर्तगाल से होते हुए और अफ्रीका के वेस्टर्न पार्ट से होते हुए एंड द सदर्न मोस्ट पार्ट ऑफ अफ्रीका थ्रू मेडागास्कर, मेडागास्कर से होते हुए एंड अल्टीमेटली ही रीच्ड टू द कोचीन, नाउ इट इज़ इन केरला. तो इस तरीके से जब एक बार ये सी रूट डिस्कवर हो गया, नाउ द रूट्स वर ओपन फॉर ऑल द यूरोपियन. सो सबसे पहले जो इंडिया से यानी ट्रेडिंग कंपनी बनी, दैट ट्रेडिंग कंपनी वॉज यूरोपियन कंपनी. एंड आफ्टर इट सो मैनी कंपनीज वर आफ्टर दैट सो मैनी कंपनीज वर फॉर्म्ड टू ट्रेड विद इंडिया. एंड इन दिस लिस्ट हियर यू कैन सी दैट डिफरेंट ट्रेडिंग कंपनीज वर फॉर्म्ड एट डिफरेंट टाइम्स. तो सबसे पहली जो कंपनी बनी दैट वॉज पुर्तगीज कंपनी. एंड अमॉन्ग ऑल दीज कंपनीज यू कैन सी हियर दैट इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी which was formed in the year 1600. तो आगे चलकर क्या हुआ, when all these companies came to India, they started their trade with India. So there was a stiff competition among all these companies. इनके बीच में जो competition हुआ and ultimately British East India Company managed to win all the wars and battles and struggles with all these European companies. तो इस तरीके से अल्टीमेटली क्या हुआ कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंडिया पर अपना एक तरीके से बढ़त बना ली, अपना एडवांटेज ले लिया. एंड अल्टीमेटली ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी वॉज सक्सीडेड टू एस्टेब्लिश इट्स रूल ओवर इंडिया थ्रू द बैटल ऑफ पानीपत विच वॉज फॉट इन 1757. तो जो बैटल ऑफ पानीपत एंड इट इज़ अ वेरी हिस्टोरिक बैटल इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया. तो इसके थ्रू क्या हुआ, जब अंग्रेज़ों ने इस बैटल को जीता, नाउ दे वर द फॉर्मल रूलर इन बंगाल. एंड स्टूडेंट्स एट दैट टाइम बंगाल वॉज ए वेरी प्रॉस्परस स्टेट. तो बंगाल को उन्होंने बेस बनाकर दे स्टार्टेड टू कैप्चर, दे स्टार्टेड टू एक्सपेंड देयर टेरिटरीज. तो इसको यहाँ पर हम एक समराइज वे में देख रहे हैं स्टूडेंट्स. एंड इफ़ यू वॉन्ट टू लर्न मोर अबाउट इट यू कैन सर्च एंड यू कैन लर्न more about all these topics. So आगे चलकर क्या हुआ कि यहाँ पर हम देखें the Britishers they expanded their territories in different ways. So there were three major ways. First one was through the direct wars and battles. जैसे अभी हमने प्लासी की लड़ाई के बारे में देखा, तो इस तरह से अंग्रेज़ों ने यहाँ पर बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी, direct wars और battles किए and they defeated Indian kings. They captured their territories. The second one was the subsidiary alliance. And what was subsidiary alliance? It was devised by Lord Wellesley. तो Lord Wellesley ने इसको एक तरीके से यहाँ पर चलाया, establish किया. तो इसका जो main concern या main theme था the subsidiary alliance, वो क्या था कि suppose that अगर कोई दो Indian states हैं and if those Indian kings were fighting with each other, तो अगर कोई भी इंडियन किंग ने
इफ दैट इंडियन किंग साइंड विद द ब्रिटिशर्स द सब्सिडरी अलायंस, तो फिर जब अगर एक बार अंग्रेजों से उससे संधि कर ली, देन ब्रिटिशर्स प्रोमिस टू प्रोटेक्ट दैट इंडियन किंग फ्रॉम द एनिमी किंगडम, तो उससे जो है प्रोटेक्शन के लिए वो वायदा करते थे। लेकिन इसमें क्या होता था कि ब्रिटिशर्स की आर्मी उसी राजा के यहाँ रखनी पड़ती थी। इन द सेम वे वन ब्रिटिश ऑफिसर दैट वॉज नोन एज रेजिडेंट, उसको उस राजा के कोर्ट में रखना होता था। एंड इन दिस वे धीरे धीरे क्या होता था, वेन दैट किंग वॉज मीन्स फुल्ली डिपेंडेड ऑन द ब्रिटिशर्स, तो क्या होता था, दे चार्ज दैट किंग ऑफ द मिसमैनेजमेंट, मेल एडमिनिस्ट्रेशन, तो इस तरीके से उसे कि दैट किंग इज नॉट कैपेबल टू रूल, और उसका जो राज्य था वो कैप्चर कर लेते थे। सो दिस वॉज द सब्सिडरी अलायंस। द नेक्स्ट वे वॉज डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। सो दिस वॉज डिवाइज बाय लॉर्ड डलहौजी। और इसमें क्या होता था कि अगर कोई राजा के उसका कोई लीगल सन नहीं है तो क्या होता था, दे हैड टू टेक द परमिशन फ्रॉम द ब्रिटिशर्स, एंड जनरली ब्रिटिशर्स डिड नॉट गिव परमिशन टू दैट किंग। इन दिस वे दे कैप्चर्ड द इंडियंस एंड दे कैप्चर्ड दैट पर्टिकुलर टेरिटरी ऑफ दैट किंग। सो इसके लिए हम बहुत ही अच्छा यहाँ पर एग्जाम्पल ले सकते हैं, एंड दिस एग्जाम्पल इज फ्रॉम झांसी। तो झांसी में किस तरीके से झांसी की रानी के जब कोई पुत्र नहीं था और उन्होंने एक सन को एडॉप्ट करने के लिए किया, देन ब्रिटिशर्स डिड नॉट अलाउ इट। द नेक्स्ट थिंग एंड द नेक्स्ट टॉपिक इज दैट इज द रीजंस फॉर द स्प्रेडिंग ऑफ नेशनलिज्म। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने देखा कि किस तरीके से जो ब्रिटिशर्स थे दे केम टू इंडिया एंड ग्रेजुअली दे कैप्चर्ड अ लार्ज पार्ट ऑफ इंडिया। तो इसके बाद जब वो यहाँ पर उन्होंने अपना रूल इस्टेब्लिश कर लिया, देन उनका जो मेन मोटिव था, द मेन मोटिव ऑफ द ब्रिटिशर्स वॉज नॉट द वेलफेयर ऑफ इंडियंस बट द इकोनॉमिक इंटरेस्ट ऑफ द इंग्लैंड, कि किस तरीके से जो उनका ट्रेड है उसको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जा सके। एंड नेचुरली दे डिड अकॉर्डिंगली, जब इस तरीके से उन्होंने किया, इस तरीके से पॉलिसीज बनाई, तो क्या हुआ कि इंडियंस के अंदर उनके खिलाफ एक रेजिस्टेंस, उनके खिलाफ एक विरोध की भावना वो डेवलप हुई। एंड स्टूडेंट्स अल्टीमेटली दिस फीलिंग वॉज कन्वर्टेड इंटू द फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म। तो अब हम देखेंगे यहाँ पर कुछ रीजन्स को, और आपकी बुक में क्वेश्चन भी दिया गया है कि वाई द नेशनलिज्म इज एसोसिएटेड विद द कोलोनियल अपोजिशन। ठीक है, यानी जो भी विदेशी रूल था उसके अगेंस्ट में जो नेशनलिज्म की फीलिंग थी वो डेवलप क्यों हुई। सो हियर वी विल डिस्कस सम ऑफ द रीजंस फॉर इट। तो इसमें सबसे पहले हम देखें कि वेरी हैवी टैक्सेस, राइट। सो यू ऑल नो अबाउट दैट ड्यूरिंग द ब्रिटिश पीरियड दे इम्पोज वेरी हैवी टैक्सेस ऑन द एग्रीकल्चर सेक्टर, ऑन द ट्रेड, बिजनेस, क्राफ्ट्स, राइट। इन द सेम वे द नेक्स्ट रीजन वॉज द डेवेस्टेशन ऑफ एग्रीकल्चर, ट्रेड एंड क्राफ्ट्स। यहाँ पर हम देखते हैं कि ब्रिटिशर्स के आने के पहले इंडिया वॉज नोन एज ए गोल्डन बर्ड, लेकिन क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स दे सिस्टमेटिकली रुइंड द ट्रेड ऑफ इंडिया, दे सिस्टमेटिकली रुइंड द एग्रीकल्चर ऑफ इंडिया एंड क्राफ्ट्स ऑफ इंडिया। तो इस तरीके से उन्होंने इस तरीके की पॉलिसीज़ को बनाया जिससे कि धीरे धीरे ये इंडिया की जो प्रॉस्पेरिटी के बेस थे ये धीरे धीरे ख़त्म होने लगे। एंड दिस वॉज, तो इससे क्या हुआ, सो मैनी पीपल वर अफेक्टेड और नेचुरली द फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म वॉज डेवलप्ड। द नेक्स्ट वॉज एक्सप्लॉयटेशन ऑफ रिसोर्सेज, राइट। सो व्हाट वॉज द एक्सप्लॉयटेशन ऑफ रिसोर्सेज, दे एक्सप्लॉयटेड फॉरेस्ट्स, दे एक्सप्लॉयटेड मिनरल्स, दे एक्सप्लॉयटेड द मनी ऑफ इंडिया, दे एक्सप्लॉयटेड द लेबरर्स इन इंडिया। सो इन मीन्स एवरी वे दे एक्सप्लॉयटेड द रिसोर्सेज ऑफ इंडिया इन द फेवर ऑफ इंग्लैंड। तो इस तरीके से जब लोगों का एक्सप्लॉयटेशन हुआ तो इस तरीके से फीलिंग डेवलप हुई। द नेक्स्ट रीजन दैट वॉज इंग्लिश, हाउ द इंग्लिश वॉज अ रीजन टू डेवलप अ फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म। तो स्टूडेंट्स
though Britishers they implemented this language in India for their own benefit, because they wanted to prepare, they wanted to grow a class in India. तो वो एक ऐसी क्लास को या इस तरीके से इंडियंस को एजुकेट करना चाहते थे जो देखने में तो भारतीय लगें, लेकिन उनका जो थिंकिंग, उनकी जो आइडियोलॉजी है वो अंग्रेजों की तरह, एंड दे शुड सपोर्ट इंडियंस. लेकिन इसका एक उल्टा इम्पैक्ट इंडियंस को पड़ा. तो इसके पहले क्या था कि जब लोग इंग्लिश में बात नहीं करते थे, इट वॉज मीन्स नॉट ईजी फॉर द पीपल इन इंडिया टू कन्वर्स विद ईच अदर, टू टॉक टू ईच अदर, क्योंकि इनकी लैंग्वेजेस डिफरेंट होती थी. लेकिन इंग्लिश से क्या हुआ, नाउ दे कुड टॉक टू ईच अदर ईजली, दे कुड एक्सप्रेस देयर कंसर्न्स ईजली. और इससे लोगों को पता चला कि दीज ब्रिटिशर्स वर एक्सप्लॉयटिंग द होल इंडिया, सारे इंडिया में एक ही तरह से लोगों का एक्सप्लॉयटेशन कर रहे थे. स्टूडेंट्स, द नेक्स्ट रीजन वॉज रेलवेज. तो जैसे इंग्लिश को उन्होंने इस्टेब्लिश किया अपने फ़ायदे के लिए, दे ऑल्सो इस्टेब्लिश रेलवेज फॉर देयर ओन बेनिफिट्स. और वो बेनिफिट्स क्या थे कि बहुत ही रिमोट एरियाज तक, जो यानी वहाँ से इंग्लैंड की कंपनीज का बना हुआ जो फिनिश गुड्स है उसको ले जाया जा सके, और वहाँ से जो रॉ मटेरियल है वो पोर्ट तक लाया जा सके. इन द सेम वे दीज रेलवेज वर ऑल्सो यूज फॉर मिलिट्री ट्रांसपोर्टेशन. तो इस तरीके से रेलवे को उन्होंने किया तो अपने फ़ायदे के लिए, बट अल्टीमेटली इट ऑल्सो इंक्रीज द फीलिंग्स ऑफ नेशनलिज्म, बिकॉज सो मैनी इंडियंस दे ट्रेवल्ड विद ईच अदर, और इस तरीके से दे कुड मिस एक्सप्रेस देयर कंसर्न्स, दे टॉक्ड अबाउट द एक्सप्लॉयटेशंस ऑफ ब्रिटिशर्स, एंड इन दिस वे द नेशनलिज्म वॉज इंक्रीज्ड. नाउ जब इस तरीके से एक्सप्लॉयटेटिव पॉलिसीज बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो क्या हुआ, तो इंडियंस स्टार्टेड टू रिवोल्ट, इंडियंस ने उनके खिलाफ रिवोल्ट करना स्टार्ट किया. तो जो इंडिया में सबसे बड़ा रिवोल्ट विच वॉज अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स, दैट वॉज द रिवोल्ट ऑफ 1857, एंड स्टूडेंट्स इट इज़ ऑल्सो नोन एज गदर. ठीक है, तो इसके बहुत सारे नाम से इसको जानते हैं. तो इससे क्या हुआ कि एक इसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट क्या पड़ा, द मेन गोल ऑफ दिस रिवोल्ट वॉज टू थ्रो ब्रिटिशर्स आउट ऑफ इंडिया. लेकिन ये तो संभव नहीं हो पाया, लेकिन इसके रिवोल्ट की वजह से क्या हुआ कि लोगों के अंदर एक फीलिंग आई दैट वी कैन थ्रो द ब्रिटिशर्स आउट ऑफ इंडिया. तो वो इस तरीके से इस रिवोल्ट ने भी लोगों के अंदर एक नेशनलिज्म की फीलिंग को डेवलप किया. तो आगे चलकर क्या हुआ, रिवोल्ट के बाद में बहुत सारे इंडियंस ने देखा दैट वी कैन नॉट फाइट विद द ब्रिटिशर्स डायरेक्टली. इसके लिए क्या ज़रूरी है, ज़रूरी है दैट इंडियंस शुड बी यूनाइटेड, इंडियंस शुड बी पॉलिटिकली अवेयर्ड. इसके लिए बहुत सारे जो इंडियंस थे, इंडियन लीडर्स थे, उन्होंने इस बात के लिए कोशिश की कि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ बनाकर और इंडियंस को मोटिवेट किया जाए. एंड स्टूडेंट्स, हियर यू कैन सी सम ऑफ द मेजर पॉलिटिकल पार्टीज आफ्टर 1857. वी आर डिस्कसिंग अबाउट दिस इंपॉर्टेंट टॉपिक. आई वुड जस्ट लाइक टू इन्फॉर्म यू दैट वी आर लेफ्ट बाय द लास्ट 5 मिनट्स, सो वी'ल ट्राई टू मेक इट क्विक. ओके, राइट राइट. या वी मे कंटिन्यू विद आवर स्लाइड्स एंड द टॉपिक. ओके, सो स्टूडेंट्स, द नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट थिंग वॉज द establishment of Indian National Congress. So here you can see the political party Indian National Congress, and it was formed in 1885, right? So यहाँ पर आप देखें कि this party was formed by A.O. Hume, and here you can see the first president of this party was W.C. Banerjee. तो आगे चलकर इंडिया का जितना भी फ्रीडम स्ट्रगल लड़ा गया वो इसी पार्टी के अंडर में लड़ा गया. तो यहाँ पर हम इसकी पार्टी के बारे में भी एक ब्रीफ डिस्कशन करेंगे, दैट द ब्रीफ हिस्ट्री अबाउट द इंडियन नेशनल कांग्रेस. तो इसमें आप देखें कि इस यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की पूरी हिस्ट्री को वी कैन डिवाइड इन 3 फेजेज. द फर्स्ट फेज वॉज
मॉडरेट एरा, राइट। तो मॉडरेट एरा इट वॉज फ्रॉम इट्स इस्टेब्लिशमेंट टू 1905, और इसमें क्या था कि ज़्यादातर जो लीडर्स थे दोज वर मॉडरेट्स, दोज वर लिबरल्स, एंड दे बिलीव्ड इन द जस्ट नेचर ऑफ द ब्रिटिशर्स। वो मानते थे कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो जस्ट, दे आर जस्टिफाइड, वो न्यायप्रिय हैं और हम लोगों के साथ में न्याय करेंगे। सो दे अडॉप्टेड द पॉलिसी ऑफ प्रेयर्स, पिटीशन एंड एप्लीकेशन। तो इस तरीके से उनसे प्रार्थनाएं करके, उनको पिटीशंस देकर, एप्लीकेशंस देकर, दे वांटेड टू सॉर्ट आउट द प्रॉब्लम्स। लेकिन जब ये काफ़ी दिनों तक चलता रहा तो कांग्रेस के अंदर ही कुछ लीडर्स थे, उनको लगा कि अंग्रेज़ों का जो मेन मोटिव है वो इट इज़ नॉट द वेलबींग ऑफ द इंडियंस। तो उनको उसी तरीके से, इस तरीके से हमें उनसे निपटना पड़ेगा। सो द नेक्स्ट लीडरशिप विच वॉज डेवलप्ड विद इन द कांग्रेस एंड दोज आर नोन एज एक्सट्रीमिस्ट। तो देखें जो एक्सट्रीमिस्ट एरा है दैट वॉज फ्रॉम 1905 टू 1919, और यहाँ पर आप कुछ लीडर्स के नाम देख सकते हैं, एंड द मेन लीडर्स वर लाल बाल पाल, राइट। तो इन दिस सेम वे देर वर सो मैनी लीडर्स जिन्होंने इस बात की कोशिश की कि अगर हमको एनी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में जाकर कोई हार्ड मेजर्स भी लेने पड़े देन वी शुड नॉट टेक अवर स्टेप्स बैक, राइट। इनका मेन मोटिव क्या था कि इंडियंस की सेल्फ रेस्पेक्ट को फिर से जगाया जाए और उनको यूनाइट किया जाए। एंड द नेक्स्ट एरा ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस व्हेन गांधी जी एंटर्ड इन इंडियन पॉलिटिक्स। तो इस तरीके से इट इज़ नोन एज गांधीयन एरा ऑफ कांग्रेस पार्टी। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स, दिस वॉज द ब्रीफ हिस्ट्री अबाउट द कांग्रेस। और आगे चलकर जो जितना भी जो लड़ा गया, जो फ्रीडम स्ट्रगल लड़ा गया और जो भी नेशनलिज्म फैला वो इसके थ्रू। नाउ द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ने क्या किया कि इंडियंस में नेशनलिज्म को फैलाने का बहुत बड़ा काम किया, और इसमें क्या था कि ब्रिटिशर्स वर फाइटिंग इन द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड दे डिक्लेयर्ड दैट इंडिया इज़ फाइटिंग इन दिस वर्ल्ड वॉर एंड दे यूज इंडियन मनी, इंडियन सोल्जर्स, रिसोर्सेज इन दिस वर्ल्ड वॉर। इससे क्या हुआ कि इंडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ गई, और इन प्रॉब्लम्स की वजह से क्या हुआ कि इंडिया के लोग यानी ब्रिटिशर्स के और ज़्यादा अगेंस्ट हो गए। सो इन दिस वे द फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म वॉज स्प्रेड ड्यूरिंग दिस टाइम्स। Yeah, in sir, that was some of the important information that we just had now. Sir, very rightly discussed about nationalism, how it binds the nation together. And also for our youngsters out there, it is very important to know about the freedom struggle, the freedom fighters, the odds against which our country stood, and still it has managed to make a mark across the world. For this important description, I would like to thank sir. Thank you, sir, for being here with us. And I would also thank like you. To thank all our audience who have joined here with us. Stay connected with NCERT. You don't have to go where, as we'll be coming with our next session. Namaskar.